इस कविता का शीर्षक है अश्वत्थामा का घाव। सुनिएगा। युद्ध है, युद्ध है और युद्ध में सब कुछ उचित है। युद्ध है और युद्ध में सब कुछ उचित है। सच कहूं, शत्रु तो केवल निमित्त है। जो निहत्थे बढ़ गए हैं, लौट कर ना घर गए हैं, ये उन्हीं की है कहानी। अश्वत्थामा की जुबानी। श्वेत हिम पर रक्त चमके, क्रूरता का दंभ दमके, मृत्यु की आखेट भूमि, काल बैठा पंच बनके। देखिए वो दूर खाई, आह देती है सुनाई। एक सैनिक गिर गया है, इस धरा से फिर गया है। आंख बाहर आंत बाहर और गुर्दा पिर गया है। गिद्ध बैठे पास में, ग्रास के उल्लास में, पर ये सैनिक कुछ कड़ा है, प्राण को जकड़े पड़ा है। रक्त धमनी से छितरता और ये जिद पर अड़ा है, मैं नहीं जाऊंगा। यम अचंभे में पड़ा है, महिष वाहन पर चढ़ा है। बांध लेता फांस देकर, भाग्य से पर तप बड़ा है। याचना यम कर रहा है, छोड़कर संसार चल, आसमर के पार चल। थक गया है हठ न कर, शून्य से इतना न डर। क्या धरा है मोह में, मृत्यु से विद्रोह में। स्वर्ग की फैली भुजाएं देख तुझको हैं बुलाएं। क्यों नहीं चलता सिपाही, पीड़ को देकर विदाई। दिन ढला, जब रात आई, सांस को ठोकर लगाई। देह ने पीड़ा का आंचल खींच कर चादर बनाई। चेतना जो लड़खड़ाई, चीख कर बोला सिपाही, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। छोड़ दो मुझको अकेला, लौट जाओ हाथ खाली। जब धरा ना भोग पाया, स्वर्ग तो है स्वप्न खाली। क्या गति है वीर की, जेब खाली पेट खाली। भेज कर सरहद पे नंगा, वर्दियां भी बेच डाली। खोखली बातों का पाला, हाथ में बंदूक खाली। लड़ रहा हूं किस लिए, देश का जनतंत्र खाली। मर गया तो चैनलों पर तर्क 100 वितर्क खाली। और मेरी माँ के हिस्से सांत्वना के शब्द खाली। 3 रंगों में लपेटा त्रासदी का चित्र खाली। लुट चुका है धैर्य अब, वीर का सर्वस्व खाली। मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, मैं यहीं रम जाऊंगा। बर्फ सा जम जाऊंगा, और जब बदलेगा मौसम, पीप बन रिस जाऊंगा। अश्वत्थामा तुम्हारा घाव मैं बन जाऊंगा। अश्वत्थामा तुम्हारा घाव मैं बन जाऊंगा। धन्यवाद। इस कविता का शीर्षक है शिव की भूख। एक बार शिव शंभू को लगी जोर की भूख। भीषण तप से गया कंठ का हलाहल तक सूख। देखा चारों ओर बर्फ ही बर्फ दिखी पथराई। पार्वती के चूल्हे में भी अग्नि नहीं दिखाई। पार्वती बोली, तुम तो तप में डूबे स्वामी, मैं भी ध्यान में खोई। दोनों ऐसे लीन हुए कि सूनी रही रसोई। दूध चढ़ाने वाले आए, लाए भांग धतूरा। शिव ने आधे मन से खाया, पेट भरा न पूरा। बोले गौरा से प्रभुवर, चलो घूम कर आए, देखें धरती पर लोगों ने क्या पकवान बनाए। सावन का मौसम है, बनते होंगे पुए पकौड़े। थोड़ी देर में लौट आएंगे, चख कर थोड़े थोड़े। कैलाशी उतरे भूमि पर, चले शहर की ओर। चांद छुपाया बालों में कि होने को थी भोर। थोड़ी दूर चले होंगे, एक सिसकी पड़ी सुनाई। आगे देखें
भूखे शिव पर कैसी विपदा आई। देखा एक नन्हा सा बच्चा सुबक सुबक रोता था, मटमेले रूखे गालों को आंसू से धोता था। माँ उसकी ऐसे सोई ज्यों जग से हुई पराई, रोने से मुर्दा तन में कब सुधी लौट कर आई। छोटे छोटे हाथ माँ को बार बार झचकोरे, नन्ही सिसकी रुक रुक आए, छलके नैन कटोरे। माँ फिर भी ना आंखें खोले, ना मुंह से कुछ बोले। भूखा बच्चा सिसक सिसक आंचल रहा टटोले। शिव के लिए कहाँ है जग की कोई बात अनूठी, जीवन और मरण से जाना एक जान फिर छूटी। पर गौरा से बच्चे के आंसू देखे ना बन पाए, नन्हे को गोदी में लेके लगी स्नेह बरसाए। गौरा ने ममता का आंचल बच्चे पर फैलाया, दूध पिलाया जी भर के, बच्चे को समझाया। मुन्ना मैं तो पर्वत पर रहती हूँ शिव के साथ, तेरे सर पर जाती हूँ रख कर अपना हाथ। बच्चे ने गौरा की उंगली कसकर पकड़ी ऐसे, मुझको रोता छोड़ जगत से जाओगी अब कैसे। शिव को देखा गौरा ने होकर भाव विभोर, एक खिलौना ला दो शंकर, मांगू ना कुछ और। हाथ जोड़कर बोली हे देव मदद को जाओ, एक खिलौना ला दो मुन्ने का मन बहलाओ। ना कोई है साथी इसका, ना बाबा ना भैया, मुर्दा तन से लिपट लिपट रोए है मैया मैया। जो मिल जाए कोई खिलौना मुन्ने को पकड़ाऊं, माँ तो छूट चली इस जग से, मैं भी मुक्ति पाऊं। गौरा के आतुर आंसू शिव पर पड़ गए भारी, खेल खिलौना कहाँ से लाएं, सोए सब व्यापारी। भूखे पेट चले थे घर से खाने को पकवान, देखो कैसे चक्कर में उलझ गए भगवान। विकल हो गए शंकर जब विकल हो गई नारी, झुनझुन नहीं मिला तो डमरू दे बैठे त्रिपुरारी। बच्चे ने झट छीन लिया प्रभु का नाद खिलौना, डुग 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 लगा बचाने, भूल गया सब रोना। नाद सुना डमरू का शिव पर मस्ती छाई, आंखों में उन्माद चढ़ा, पैरों में थिरकन आई। खोल जटाएं नाचे शंकर, भूल गए संसार, आज सुबह के साथ जगत में जागेगा संघार। गौरा ने डर छीन लिया बच्चे से भीषण बाण, कहाँ उचित है एक रोए तो सृष्टि दे बलिदान। शिव को लेकर लौट गई गौरा अपनी ठोर, दोनों डूबे ध्यान में जग में हो गई भोर। पर कहते हैं उस साल जगत में फैली थी महामारी, कहते हैं उस साल जगत में फैली थी महामारी। जिस दम भूखे बच्चे संग भूखे नाचे थे त्रिपुरारी। धन्यवाद। इस कविता का शीर्षक है कैंसर। सुनिएगा। तुम कब आए पता ही नहीं चला, दस्तक भी नहीं दी, बस दाखिल हो गए और फैला लिए पांव, मानो तुम्हारा ही घर हो। मैंने पूछा कौन हो तुम, कब आए, कब जाओगे, जाओगे जाओगे भी या नहीं। गूंजते सन्नाटे में लगा मन का वहम हो तुम। मैं आंखें मूंद लूं, कानों पर पर्दा डाल दूं तो तुम्हें झुठला दूंगी। तुम्हारी साफ स्पष्ट परछाई जो मेरी दवाई की बोतल पर दिखती है, पोंछने भर से मिट जाएगी। पर तुम्हारे अज्ञात विस्तार ने डरा दिया मुझे, अकारण ही। तुम तो बच्चे निकले, नटखट, जिद्दी, अचेत। करीने से सजे मेरे घर को बिखरा दिया तुमने।
ऊंचे मर्तबान में रखे विश्वास को फर्श पर फैला खेलने लगे। उकता गए तो ठोकर मारकर बढ़ चले, बढ़े तो इश्क सरीखे हो गए। अब सोने भी नहीं देते। आंख लग जाए तो सर्द उंगलियों से मेरे जिस्म को टटोलते हो। तुम्हारे छूने से एक सिरहन मेरी रगों में दौड़ जाती है। मैं कराह उठती हूँ, तुम्हारा आलिंगन और गहरा जाता है। बहुत चाहा तुम्हें खुद से अलग करना, पर अब तुम्हारी उंगलियां मेरी नसों में उलझ गई हैं। तुम्हारी फुफकार मेरी सांसों में सुनाई देने लगी है। इस सर्पपाश में बंध कर मैंने जान लिया है, शिव हो तुम। तुम्हारा हलाहल अब मेरी नसों में दौड़ता है। झड़ते बालों में, सूखे गालों में तुम्हारी भस्म पड़ गई है। आईना देखूं तो रूप और स्वरूप के सारे भ्रम मिट गए हैं। अब बस तुम सी हूं मैं और मुझसे हो तुम। अकारण, अनंत, अजय, स्वयंभू। धन्यवाद। इस कविता का शीर्षक है शिमला की दोपहर। आज सुबह तो हुई पर दिन नहीं निकला। करारी सर्दी है और अजब बदगुमानी भी। धुंधलाई खिड़की को पोंछा तो बगीचे का देवदार साफ हो गया। मुझे ठिठुरता देख डालियों में उलझा एक पुराना मंजर दबे पांव कमरे में उतर आया। तुम भी नीला मफलर ओढ़े जाने किस मिजाज में चले आए। क्या सचमुच कुछ नहीं बदला, या बस मीठी सी रोशनी में कल और आज का फर्क गुम हो गया। पहाड़ों पर उड़ता धुआं गुजरे वक्त सा गहराता गया और तुम मेरे हाथों को थामे कोई सुनी सी बात कहते रहे। बीता मौसम अपनी सर्द उंगलियों से मुझे टटोलता रहा और खिड़की के बाहर देवदार बाहों में धूप को उलझाए चुपचाप रिसता रहा। एक प्याली चाय और बुझती अंगीठी की ओर, एक माफत मोहब्बत जीने में पूरी दोपहर गुजर गई, या सिर्फ एक उम्र। सपना तो नहीं था, पर आंख खुली तो देखा माल रोड पर भीड़ उतर आई है। शहर की सुनहरी बत्तियां सुलग उठी हैं। तुम दोपहर को लिए लौट गए हो, पर तुम्हारी तपिश बाकी है। मैं खिड़की बंद कर लेती हूँ।